मैं उम्मीद करती हूँ आप सारे ठीक होंगे। तो गाइज़ आज ना मैंने थोड़ा सा काम व्लॉग बनाना था, और गाइज़ मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था कि मैं अपने जानवर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो गाइज़ अब मैं आप लोगों को अपने जानवर दिखाऊँगी। तो गाइज़ मुझे आप ही ने जानवर लेके दिए, इतने प्यारे मेरे जानवर से, मेरे जानवर से बहुत प्यार है। तो मेरी आप ही मुझसे बहुत प्यार करती है जानवरों से वैसे ना। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ मेरे जानवर। सबसे पहले मैं दिखाती हूँ पिग्गी। ओके, पिग्गी दिखाती हूँ मैं आपको। पिग्गी ये बैठे इतने प्यारे प्यारे बैठे हुए हैं, 4 और ऊपर भी बैठे हुए हैं, कोई से ऊपर 3 बैठे हुए हैं। तो हम आपको दिखाते हैं, अब अंदर की तरफ दिखाते हैं। तो गाइस ये देखिए, ये भी हमारे बैठे हुए हैं, इन्होंने बच्चे भी दिए थे, अंडे भी दिए थे, तो हम बीच इनके बच्चे बैठे हुए हैं, क्यूट क्यूट से बेबी बैठे हुए हैं नहीं। और वो देखिए वो भी हमारा ब्लैक बेयर बैठा हुआ है। तो गाइस अगला दिखाती हूँ। गाइस तो गाइस अब देखिए, मैं अब दिखाती हूँ आपको अपने हैंड्स। हैंड्स तो हमारे बहुत मज़े की चीज़ है, हैंड्स तो मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, तो मैं आपको हैंड्स दिखाती हूँ। तो गाइस वो देखिए मेरी हैंड्स भाग रहे हैं, ये मेरे हैंड्स। तो गाइस तो हम आपको एक स्पेशल चीज़ दिखाते हैं जो इतने प्यारे हैं, वो चिक्स हमें बहुत पसंद आएंगे आप लोगों को। मुझे भी चिक्स बहुत पसंद है। चलिए हम लोग चिक्स की वीडियोस बनाते हैं। ये देखिए हमारे चिक्स, कितने प्यारे प्यारे चिक्स हैं, कितने प्यारे प्यारे चिक्स हैं ना गाइस। तो कितने प्यारे प्यारे चिक्स हैं। चलो लोग बनाए हाय गाइस। तो अब मैं दिखाऊंगी मेरी आपी कहाँ पर। मेरी आपी भी थोड़ी देर बाहर गई हुई, तो मैं व्लॉग बना रही थी। मेरी आपी जब आ जाए ना तो फिर भी हम व्लॉग बनाएंगे। ओके गाइस, मेरी बस आपी भी आती होंगी, तो मेरी आपी भी आती होंगी तो व्लॉग बनाएंगे ज़रूर आप लोगों के साथ शामिल होंगी। तो गाइस अब मेरे ना गाइस तो गाइस मेरे तो गाइस आप लोगों को जानवर कैसे लगे मेरे जानवर, कमेंट्स करके, फॉलो करके, शेयर करके और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को जानवर कौन सा ज़्यादा अच्छा प्यार लगता है। तो गाइस अब मैंने सोचा था तो मैं ना आगे बहुत आप लोगों के साथ बहुत ज़्यादा व्लॉग बनाऊंगी, ठीक है। तो मेरी अभी आप बाइक दी हुई है ना, तो अभी का व्लॉग मैं बना रही हूँ। तो आप सब ठीक होंगे मैं उम्मीद करती हूँ। तो चलिए गाइस, तो हम आपको अब क्या चीज़ दिखाएं, आप बताएं। अब गाइस मेरी आप ही आती होंगी, और बाय बाय, मैं एंड करती हूँ व्लॉग। ओके मैं आए व्लॉग में एंड करने लगी हूँ, ठीक है। यहाँ का व्लॉग बस ये व्लॉग यहाँ तक ही एंड करते हैं। ओके गाइस बाय बाय। मन कैसे होगा